सब कुछ हमें खबर है, नसीहत ना दीजिए, हम क्या होंगे खराब, जमाना खराब है। हिंदुस्तान के नेता एक दूसरे के कामों को जब देखते होंगे तो यही सोचते होंगे कि पूरा जमाना खराब है, हम थोड़े से खराब हुए तो क्या हुआ। हमने इससे पहले गोरापुर एम्स की तस्वीरें भी आपको दिखाई थी कि 2 घंटे की बारिश के बाद वहां के पार्किंग व्यवस्था क्या हाल हुई थी। इससे पहले हमने देवरिया और हेतिमपुर के बीच के सड़क का भी हाल आपको दिखाया था, जहां पे खड्डे हैं। आज हम फिर आपको लेकर के आए हैं और एक अंडरपास की कहानी और एक अंडरपास की स्थिति आपको दिखाएंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारे साथ बने रहिए, क्योंकि आपका प्यार ही हमारा हौसला है। आप हमें ताकत देंगे और आगे कहानी आप देखिए इस वीडियो में। NH-28 हेतिमपुर में ये बना हुआ है अंडरपास। इस अंडरपास की स्थिति हम आपको दिखा दे रहे हैं, क्योंकि अभी इस क्षेत्र में बहुत बारिश हुई नहीं थी इस सीजन में। अभी 2 दिन कुछ बारिश हुई है, उसके बाद अंडरपास की स्थिति भी आपको दिखा रहे हैं। अंडरपास की स्थिति हम आपको बता दें, अंडरपास है और यहाँ पे जो बारिश हुई है उससे कुछ पानी भी लगा है और इस पानी में आप आइए, गिरिए और निकलिए। 4 व्हीलर वाले फिर भी निकल जाते हैं। मैंने पिछली वीडियो में भी कहा था, जो देवरिया और हेतिमपुर वाले रोड के बारे में मैंने आपको दिखाया था, बताया था वहाँ की स्थिति, तो सेम वही चीज़ कहूँगा। 4 व्हीलर वाले निकल भी जाते हैं, 2 पहिया वालों के लिए बहुत दिक्कत होती है। ये खुला आसमान वाला अंडरपास है, आप इसको देखिए। अगर दोनों तरफ से गाड़ियाँ आती हैं 2 व्हीलर वालों के लिए कितनी दिक्कत होती होगी। ये खुला आसमान वाला अंडरपास है, ये देखिए आप, ऊपर से पूरा खुला हुआ है। यानी अगर बारिश होती है इस क्षेत्र में और इस रोड पे जितने में अंडरपास है, तो यहाँ लगभग 30% पानी इस अंडरपास के अंदर गिरता है। ये अंडरपास बनाया गया है, ये खड़ंजे का अंडरपास है। यहाँ पे आप देखेंगे खड़ंजा हुआ है, ये भी अब कहीं धंसता जा रहा है। यहाँ भी कहीं धंसा हुआ है, उसकी वजह से गड्ढे हुए हैं। ये अंडरपास हम आपको दिखा रहे हैं। ये तो है हमारे यहाँ की स्थिति, पता नहीं कब सुधार होगा। देखिए कूड़े करकट सब कुछ अंडरपास में है। बस आप अंडरपास के नाम पे कितने पैसे गए होंगे मुझे नहीं पता, बस आप इसकी स्थिति देखिए, वही दिखाना हमारा लक्ष्य है। हौसला आप देंगे। और ये अंडरपास की स्थिति है, यहाँ से गाड़ियाँ गुजर रही हैं, यहाँ पानी लगा हुआ है, खड़ंजा धंसा हुआ है और खुला हुआ अंडरपास। और हम तो आपसे यही कहना चाहेंगे कि आपकी समस्याएं हम हरदम उठाते रहेंगे। और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ताकि आपके इन मुद्दों को उठाने के लिए हमें हौसला मिलता रहे। आपका प्यार, आपका हौसला ही हमारी ताकत है। आप जो हौसला देंगे, आप जितना अपना प्यार देंगे, आपका प्यार ही हमारा हौसला है, हमारी ताकत है। जय हिंद, जय श्री राम आप सभी को।